घंटे में तो हो जाएगा। किसमें? 1 घंटे में तो हो जाएगा, 1 घंटे। हाँ 1 घंटे में हो जाएगा। इन लोगों की बेचारे प्राइवेट वालों की इतनी हालत बताओ, स्लीपर पहने के काम करना पड़ता, सेफ्टी शूज भी नहीं है। अब ठेकेदार अधिकारी सब मिलके पैसा खा जाते हैं, इनकी कोई व्यवस्था ऐसा तो करते नहीं, पैसा भी नहीं ज़्यादा नहीं मिलता होगा ना, बताओ।